So those are the two philosophies. And today is the last Mahasamadhi day of Puja Bhutte, June 2nd. And throughout the world, I've been sending you emails, throughout the world, they are inviting you here together. In India, it was from 9 to 12. And they said that it's 5 million people together, just in India, with the yogi from 9 to 12. Think of the subtle world, how much energy is created. How much energy is created. So we are becoming part of that too. Because Sunday is here today, so we felt that I wanted to share a wonderful video from Dr. Pranav Pandya, but I think you are not able to download it. So what I'm going to do is I'm going to ask all of us, really, because we care for our children. We are here for our children. We make sacrifices for our children. And I read this wonderful thing that said, it was a study done in Harvard, and they separated the people in two groups. They said one group is going to play piano. Friends, if you hear me, smile at me and look at me. So they did study where they separated the kids. They asked half of the kids to do practice piano every day for a month. They asked the same group to do it mentally. And they found that the brain doesn't distinguish whether it was that you did it really or you did it mentally. So think of the power of thoughts. Power of thoughts is tremendous. So today, GTKLI children are very special to us. So we wanted to do special prayers today because it's a special day. So we are, I'm going to ask Purima to come up. We are going to chant Gayatri Mantra. All of you join us. And parents, please think deeply about all of our children of GTKLI. And let's send them wonderful, powerful thoughts today. And that was my message for today, because I said, what else can I tell? But that Gayatri and Yogi, those are the two main pillars of our, you know, human beings. So, without further ado, meet all, please sit up nice and tall. Close your eyes. Please put the cell phones away. Close your eyes so you can believe that. And parents, please think of your children and all of our children. We are going to give back to Mother Earth 4 times. Right now, everybody in the United States, Canada, we are all doing the yoga right now. So can you imagine the collective energy of all of us chanting it together? So let's become part of this historical event. And I will send you the video that I'm talking about. It explains exactly how many different things are being achieved by doing this yoga together as collective power. It is going to help the environment. It's going to create positive thoughts in people. It's going to create the new era that's coming. From 2026, you see that this is a Kyuki Vapsi, return of Satyu. And we will see how all our children are going to change how we do things. So on many levels, this is going to impact all of us for the positive way. So please close your eyes and let's check Gayatri Mantra 24 times. Om Guru Vasava Rasa Vidu Parena Vargo Deva Sivivani Dinyo Yoga Prachodayuka. Om Guru Vasava Rasa Vidu Parena Vargo Deva Sivivani Dinyo Yoga Prachodayuka. Om Guru Vasava Rasa Vidu Parena Vargo Deva Sivivani.
पावन दिन है जब पूरे विश्वमंडल में हर प्रदेश में हर देश में हर तरफ हर क्षेत्र में यज्ञ कुंड सजे हुए हैं और लगभग 5 लाख लोग इस समय पूरी दुनिया में एक साथ गायत्री यज्ञ संपन्न कर रहे हैं। ये बहुत अद्भुत और ब्रह्मास्त्र जैसा प्रयोग है जिसमें लगभग 500 अश्वमेध के बराबर का यज्ञ संपन्न होने जा रहा है, अर्थात 5 लाख कुंडी यज्ञ संपन्न हो रहा है। इस क्रम की शुरुआत श्रद्धेय डॉक्टर प्रणव पंड्या जी और श्रद्धेया जी ने अपने कक्ष में यज्ञ करके इसका शुभारंभ किया है और देश भर में लोग अपनी अपनी जगह कर रहे हैं। वहाँ से इस कॉल सेंटर से उनको मॉनिटर किया जा रहा है। हर क्षेत्र से हमारे पास में सूचनाएँ आ रही हैं। मिस कॉल नंबर पर लोग मिस कॉल करके अपने कार्यक्रम संपन्न होने की यहाँ सूचना भेज रहे हैं और यहाँ पर संपर्क कर रहे हैं। इस तरह से पूरे देश भर में एक व्यापक जन आंदोलन के रूप में ये ग्रह ग्रह गायत्री यज्ञ संपन्न हो रहा है। ऐसा लगता है युग ऋषि का एक संकल्प वयम राष्ट्रे जागृयाम पुरोहिता सार्थक और समर्थ होने वाला है। सारा हमारा भारत वर्ष फिर से जगत गुरु बनेगा। हर घर में देवत्व का विकास होगा, देव परिवार विकसित होंगे, मनुष्य में देवत्व जगेगा। ऐसा एक बहुत ही व्यापक प्रयोग इसके माध्यम से चल रहा है। ये बहुत ही अनूठा और प्रथम बार ऐसा प्रयोग है जो गायत्री परिवार शांति कुंज हरिद्वार की ओर से किया गया है। आज सारे भारत में जहाँ भी हमारे कार्यकर्ता हैं या जो कार्यकर्ताओं ने जिनसे संपर्क किया है उन सभी ने आज एक कुंडी या ज़्यादा कुंड के यज्ञ किए हैं। ये परम पूज्य गुरुदेव की महाप्रयाण की जो तिथि है उसके उससे मेज करता है। 2 जून 1990 को परम पूज्य गुरुदेव ने शरीर छोड़ा था और 2 जून 2019 को हम लोग इस गायत्री जयंती के पूर्व वेला में, उस दिन गायत्री जयंती थी, आज गायत्री जयंती की पूर्व वेला है और कल सोमवती अमावस्या है तो उसकी पहले का दिन है। ये हम लोगों ने सभी ने पूरे देश के कार्यकर्ताओं को इन्वॉल्व किया है और ऐसा लगता है जो यज्ञ कुंडों में जो यज्ञ होगा उससे करीब करीब 2.5 करोड़ से लेकर 5 करोड़ तक लोगों के द्वारा आहुतियाँ दी जाएंगी। आज ये एक विराट स्तर का प्रयोग है, ब्रह्मास्त्र अनुष्ठान है जिसमें कि
सबकी भागीदारी होगी और इससे वातावरण का परिशोधन भी होगा, घर घर में होगा, ये नए लोगों में सिखाया जाएगा, तो जो कुसंस्कार हैं वो मिटेंगे लोगों के अंतर जगत में, जो हमारे कई तरह की ऊंचा उतार चढ़ाव चलते रहते हैं वो भी ठीक होंगे। ये यज्ञ के बारे में कहा गया, अहम कृतुः अहम यज्ञम अहम स्वधा अहम औषधिम, मैं ही यज्ञ हूँ, मैं ही कृतु हूँ, मैं ही यज्ञ हूँ, मैं ही औषधि हूँ। अहम स्वधा, अहम जो इसमें जो घी है, अहम अहमेव अज्ज, मैं घी भी मैं ही हूँ, भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं मैं ही घी हूँ, मैं ही आहुति हूँ और इसे मुझे ही समर्पित करो। तो ये एक प्रकार से भगवान के लिए किया जाने वाला, परमपिता परमात्मा के लिए किया जाने वाला एक ऐसा कर्म है, क्योंकि यज्ञो वही श्रेष्ठतम कर्म, यज्ञ से श्रेष्ठ कोई कर्म नहीं है। तो ये एक बार होना चाहिए, सप्ताह में एक बार, 9 दिन में एक बार, 15 दिन में एक बार, या प्रतिदिन हो सके तो और भी अच्छा है, छोटा यज्ञ। हम लोगों ने एक प्रयोग किया है और पूरे भारत में आज ये हो रहा है और विश्व में भी कई स्थानों पर, क्योंकि आज रविवार है, सुबह का दिन है, 7 से लेकर 11 बजे तक, और बहुत सारे अपने कार्यकर्ता हैं जो आसपास के क्षेत्रों में हैं, तो आज पूरा हरिद्वार इन्वॉल्व हो रहा है इसमें, पूरा ऋषिकेश, पूरा शिवालिक नगर, पूरा का पूरा जो रुड़की वाला क्षेत्र है, सब के सब इन्वॉल्व हो रहे हैं, इन सब की भागीदारी है। ये एक ऐसा प्रयोग है जिसमें ग्रहे ग्रहे गायत्री ग्रहे ग्रहे यज्ञ, ये क्रम चलेगा तो आस्तिकता संवर्धन होगा और लोगों के जीवन में चिंतन में एक तरह से देव शक्ति, यज्ञ शक्ति, यज्ञ की शक्ति स्थापित होगी। यज्ञ के बारे में कहा गया तस्मात् सर्वगतम ब्रह्म नित्य यज्ञ प्रतिष्ठितम, जो समय सभी और संव्याप्त ब्रह्म है ये यज्ञ में प्रतिष्ठित है, और यज्ञ को 23वां अवतार कहा गया है 24 अवतारों में, तो इसलिए इस अवतारी सत्ता को आज हम नमन करते हैं, प्रणाम करते हैं और एक नॉमिनल एक सवा घंटे का एक यज्ञ, इसके लिए हमने मोबाइल पे भी इसको रिकॉर्ड करके सब जगह भेज दिया है, सब लोग अपने कर्मकांड के माध्यम से कर सकते हैं। हमारे लोग कराने के लिए गए सब जगह, हमारे विद्यापीठ के बच्चे गए हैं, हमारे यूनिवर्सिटी के बच्चे जहाँ जहाँ हैं अब उपलब्ध हो गए हैं सब जगह कराने के लिए। कार्यकर्ता शांति कुंज के कार्यकर्ता 35 कोऑर्डिनेटर्स गए हैं और हर कोऑर्डिनेटर के साथ कम से कम 30-30, 40-40 कार्यकर्ता जुड़े हुए हैं। तो ये एक विराट प्रयोग, विराट स्तर का प्रयोग है। ऐसे प्रयोग हम हर वर्ष करते रहेंगे 2026 तक, परम वंदनीय माता जी की जन्म शताब्दी तक। Oh,
Wherever there is war, Krishna and the Bharata archer assures it their prosperity, victory, glory, and sound policy. This is my conviction. Wherever there is right thinking, right conviction, right faith, right mission, and passion, my divine energy is deeply integrated. So now we have Hindi to come up to the stage and sing a beautiful prayer, Hamko Manji Shakti Dena. And in this song, we ask God to give us strength to be truthful and be able to forgive and believe in God our God.
प्रेरणा के लिए। इस प्रेम में एक तरह कैटरी का यान कहता है कि कुछ सदासिया कुछ रहा एवं को ये समझाने के कोशिश कर रहा है कि ये बदल रहा है बिल्कुल उसी तरह जैसे गुरुदेव ने फोरकास्ट किया था। इस परफॉर्म करने के लिए आ रहा हमारे ख्याल में ठीक है। प्लीज एंजॉय। अरे भाई आप कौन हो और ये नारे क्यों लगा रहे हो? हम लोग गायत्री परिवार से हैं। हमारे गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य ने इस परिवार की स्थापना एक विशेष उद्देश्य के लिए की थी। आपको पता है युग बदल रहा है, नया युग आ रहा है, नया युग आ ही नहीं रहा है एवं उसकी शुरुआत भी हो चुकी है। नए युग की शुरुआत कब, कैसे, कहां, हमें तो पता ही नहीं चला। और सब कुछ वैसे का वैसा तो है, कोई दुनिया में चेंज नजर नहीं आ रही। ये सही है क्योंकि हम अपनी अंतर्दृष्टि से देखते हैं। बड़े बड़े विद्वानों ने भविष्यवाणी की है। आप चार्ल्स हार्प, नोस्ट्राडाम जैसे विद्वानों को जानते होंगे? हाँ, हम लोग जानते हैं। नोस्ट्राडाम ने अपनी भविष्यवाणी में लिखा है कि 20वीं सदी की शुरुआत में उत्तर भारत में एक महान शक्ति का जन्म होगा। मुझे नवयुग के आने का संकेत मिल रहा है। एशिया के उत्तराखंड से संस्कृति की एक प्रचंड धारा आ रही है जो मानव जाति को नया जन्म प्रदान करेगी और जो दुनिया को विनाश से बचा लेगी। चार्ल्स क्लार्क ने कहा है कि बहुत जल्दी ही अपनी भविष्यवाणी में उसने कहा है कि एक विचार क्रांति आने वाली है। और इसके अलावा बहुत सारे दूसरे विद्वानों ने जैसे कि स्वामी विवेकानंद, स्वामी आनंदाचार्य, फ्लोरेंस जॉन डिक्सन, इन सभी ने अपनी भविष्यवाणियों में लिखा है कि उज्जवल भविष्य 21वीं सदी को एक उज्जवल भविष्य की तरह से लिखा जाएगा। हजारों साल से बिगड़े हुए को बदलना एक दुर्लभ कार्य है। वो रातों रात कैसे ठीक हो सकता है? मगर महर्षि अरविंद ने कहा था कि युग परिवर्तन कोई ऐसा चीज नहीं है जो रातों रात आएगी और कुछ ही क्षण में अपने आप से दूर हो जाएगी। मगर एक बात तो निश्चित है कि 21वीं सदी के प्रथम 25 सालों में युग परिवर्तन की झलक हमें अवश्य दिखाई देगी। 21वीं सदी के समाप्त होते हुए हमें युग परिवर्तन संपूर्ण रूप से प्राप्त होगा। अब भारत को ही देख लो, पिछले 4 सालों में काफी परिवर्तन हो चुका है और आगे भी होगा क्योंकि भारत को फिर से जगत गुरु का स्थान प्राप्त करना है। आपने भगवान विष्णु के 10 अवतार के बारे में सुना होगा। मत्स्य अवतार से लेकर कल्कि अवतार तक 10 अवतार है। करीब 2500 साल पहले 9वां अवतार बुद्ध का हुआ था और उसके उत्तरार्ध में कल्कि अवतार होने जा रहा है। आप जानते हैं कलयुग अभी खत्म होने जा रहा है और सतयुग की वापसी होगी। 21वीं सदी हमारे लिए उज्जवल भविष्य लेकर आ रहा है। हम कैसे माने? इस युग में विश्व की परिस्थितियां इतनी गंभीर हो चुकी हैं कि उसे संभालना और नाश करना मानव के वश में नहीं। आप सही कह रहे हैं, इन दिनों अनर्थ का दौर है और लोग मानवीय गरिमा को भूल गए हैं। रोग, कलह, भय, विनाश का वातावरण बन रहा है और धरती के अस्तित्व को चुनौती दे रहे हैं। इन परिस्थितियों में हम क्या करें, हमें कुछ नहीं समझ आ रहा। यह कार्य असंभव सा प्रतीत हो रहा है।
इस असंभव को केवल भगवान ही संभव कर सकते हैं। मुझे आशा है और मुझे उम्मीद भी है कि भगवान इस परिस्थितियों को ज्यादा दिनों तक नजरअंदाज नहीं कर सकते। यदि इन परिस्थितियों को नियंत्रण में नहीं लिया गया तो इस पृथ्वी का और इसके साथ ही साथ मानव जाति का भी विनाश हो सकता है। मुझे ये आशा है कि भगवान कुछ न कुछ जरूर करेंगे। हम सब जानते हैं कि जब जब सृष्टि का मानवीय और नेचुरल संतुलन बिगड़ता है तब उसे ठीक करने के लिए स्वयं परमात्मा अवतार लेके पृथ्वी पर आते हैं। इसका समर्थन उन्होंने स्वयं गीता के इन लिखित श्लोकों में किया है। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं स्रजान्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम् धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। इससे बड़ा आश्वासन और क्या हो सकता है जिसमें भगवान स्वयं कहते हैं कि जब जब इस धरती पर धर्म का विनाश होगा तब तक इस धरती पर धर्म की स्थापना करने के लिए, दुष्टों का विनाश करने के लिए और सज्जनों की रक्षा करने के लिए भगवान स्वयं अवतार धारण करते रहेंगे। हमारे गुरुदेव ने अपनी दिव्य दृष्टि से सूक्ष्म जगत में हो रही परिवर्तन को देखकर ऐसी स्थिति में भगवान की प्रतिज्ञा के अनुसार एक नए अवतार का व्यवस्था हो चुकी है। सूक्ष्म जगत में परिवर्तन हो चुका है, सिर्फ भौतिक जगत में परिवर्तन लाना हम पृथ्वीवासियों का कर्तव्य है। इसके लिए गुरुदेव ने एक नई योजना बनाई है जिसे युग निर्माण योजना कहते हैं। इसके अंतर्गत नई विचार क्रांति अभियान शुरू किया गया है। भौतिक जगत में परिवर्तन हम कैसे ला सकते हैं और कोई हमारे पास ऐसी शक्ति भी तो नहीं है कि जिससे हम परिवर्तन ला सकें? आप उचित कहते हैं। भगवान राम को रावण के साथ युद्ध करने में किसने मदद की थी? बानर, भालू, हनुमान जी, सुग्रीव, इन सब लोगों ने तो भगवान राम की मदद की थी। यदि वानर और भालू मदद कर सकते हैं तो मनुष्य को मदद नहीं कर सकता। हम भगवान की मदद कर सकते हैं। आप सही कहते हैं, हम भालू पर से कहीं श्रेष्ठ हैं। हम जरूर मदद कर सकते हैं। हमारे गुरुदेव कहते हैं कि परिवर्तन हो चुका है, ईश्वर सूक्ष्म रूप में है और इस भौतिक जगत में उन्हें जागरूक आत्माओं की जरूरत है जो उन्हें उनके योजना के लिए काम करे। भगवान तो अपनी शक्ति से भी चेंज ला सकते हैं, लेकिन वो हमें इस कार्य का यश देना चाहते हैं। हमें तो सिर्फ अपने हाथ बढ़ाकर युग परिवर्तन में भगवान की सहायता करनी होगी। युग परिवर्तन के लिए भगवान अक्सर लोगों की सहायता मांगते हैं और आज सतयुग की स्थापना करने के लिए भगवान हमसे सहयोग मांग रहे हैं। हम भगवान की किस तरीके से सहायता कर सकते हैं? आपके पास जो कुछ भी है उसे भगवान के खेत में बो डालो। सबसे पहले आप अपना थोड़ा सा समय ईश्वर के इस कार्य के लिए समर्पित कर दो। आप प्रतिभावान लोगों के पास जाएं और उन्हें इस योजना के बारे में बताएं। जो जागरूक आत्मा होगी वो चुपचाप बैठ नहीं पाएगी। गुरुदेव कहते हैं कि आप उनके इस योजना का संदेश लोगों तक पहुँचा दो, बाकी का कार्य वो स्वयं कर लेंगे। दूसरा, आपके पास जो भी प्रतिभा है उसे समाज के उत्थान के लिए लगा दो। आपके पास ज्ञान है तो ज्ञान बांटो। आपके पास कोई कला है तो कला बांटो। आपके पास धन है तो उसे युद्ध में मान कर समर्पित कर दो। जो भूले भटके हैं प्रतिभा है उसे समाज के उत्थान के लिए लगा दो। आपके पास ज्ञान है तो ज्ञान बांटो। आपके पास कोई कला है तो कला बांटो। आपके पास धन है तो उसे युग निर्माण के लिए समर्पित कर दो। जो भूले भटके हैं उन्हें सही दिशा दो।
हमारे आचार्य ने कहा है कि मेरे साहित्य को इस सारे जग सारे संसार में पहुंचा दो, ये साहित्य एक क्रांति बन जाएगा और इसी क्रांति को तो हम विचार क्रांति कहते हैं और यह विचार क्रांति ही इस नव निर्माण योजना का आधार है। गुरुदेव कहते हैं कि हर आदमी के अंदर शक्ति का भंडार भरा हुआ है लेकिन वो अभी सोए अवस्था में है। हमें मानव गरिमा की पहचान लोगों को करवानी होगी। आज इंसान एक भटका हुआ देवता है, उसे जगाना पड़ेगा, उसकी उच्च आत्मा गरिमा से उसको परिचित कराना होगा। यही तो है हमारी समाज के प्रति सेवा। हाँ, और एक शर्त और भी है, हमें खुद को सुधारना होगा। हम सुधरेंगे तभी दूसरों को सुधार पाएंगे। इसीलिए तो कहा गया है स्वयं का सुधार ही समाज की सबसे बड़ी सेवा है। आप हमें गुरुदेव के बारे में बताएंगे? गुरुदेव के बारे में हमारे बताने की कोई क्षमता नहीं, मगर हाँ, आप गुरुदेव की आत्मकथा जो गुरुदेव ने स्वयं लिखी है उसे जरूर पढ़ लेना। कि पुस्तक का नाम है हमारी वसीयत और विरासत, उसका इंग्लिश सबटाइटल है माय लाइफ एंड लेगेसी। अब हम आपको गुरुदेव के एक प्रवचन में से 6 मिनट का वीडियो प्रस्तुत करने वाले हैं। इस प्रवचन में गुरुदेव ने स्वयं इस युग परिवर्तन की वेला में हमें अपना जीवन किस तरह व्यतीत करना चाहिए उसके बारे में हमें बताया है। आइए हम इसका प्रवचन का मिलकर आनंद लेते हैं। दूसरा कोई काम वो न कर सके, लेकिन कुछ विशेष व्यक्तियों के ऊपर भगवान विश्वास करते हैं और ये मान के भेजते हैं कि ये हमारे भी कुछ काम आ सकते हैं। अपने ही गोरख धंधे में नहीं फंसे रहेंगे। युग निर्माण परिवार के हर व्यक्ति को अपने बारे में ऐसी मान्यता बनानी चाहिए कि हमको भगवान ने विशेष काम के लिए भेजा है, ये कोई विशेष समय है। और हम में से हर आदमी को यह अनुभव करना चाहिए कि उसकी आवश्यकताओं को पूरा करने का उत्तरदायित्व हमारे कंधे पर है। अगर ये विश्वास कर सकें तो आपकी प्रगति का द्वार खुल सकता है और आप महामानवों के रास्ते पर जो कि इस अपने परिवार के निर्माण का उद्देश्य है आप सफलतापूर्वक चल सकते हैं। आपका विशिष्ट व्यक्तित्व सामान्य मनुष्य जैसा नहीं है, ये विशेष समय सामान्य जैसे शांति के समय होते हैं वैसा नहीं, ये आपत्तिकाल जैसा समय है पर आपत्तिकाल में आपातकालीन उत्तरदायित्व होते हैं। हमारे ऊपर जिम्मेदारियाँ सामान्य जिम्मेदारियाँ नहीं है, पेट भरने मात्र की जिम्मेदारियाँ नहीं है बल्कि युग की भी जिम्मेदारियाँ हैं। ये मान के हमको चलना चाहिए और ये मान के चलना चाहिए कि रीछ बानर जिस तरीके से विशेष भूमिका निभाने के लिए आए थे और बार बार श्री कृष्ण भगवान जी के साथ विशेष उत्तरदायित्व निभाने के लिए आए थे, आप लोग इस तरह का अनुभव और विश्वास कर सकें। आप लोग हमारे साथ उसी तरीके से जुड़े हुए हैं और विशेष उत्तरदायित्व महाकाल का सौंपा हुआ पूरा करने के लिए हम लोग आए हुए हैं। अगर ये बात मान सकें तो फिर आपके सामने नए प्रश्न उत्पन्न होंगे और नई समस्या उत्पन्न होंगी और नए आधार और नए कारण उत्पन्न होंगे। पहला कदम आपको जो बढ़ना पड़ेगा वो ये बढ़ाना पड़ेगा जिस तरीके से सामान्य मनुष्य जीते हैं उस तरीके से आप जीवन से इनकार और ये कहें तो विशिष्ट व्यक्ति और महामानव तरीके से जियेंगे
पेट तो ऐसे भी भरना है वैसे भी भरना है। जब केवल मात्र पेट ही भरना रहा तो गंदे तरीके से हम क्यों भरे, शेष तरीके से क्यों भरे? हम जो बाकी पेट भरने के अलावा जो कार्य कर सकते हैं उसे क्यों ना करें? ये प्रश्न हमारे सामने ज्वलंत रूप से सामने आ खड़ा होगा और हमको ये आवश्यकता मालूम पड़ेगी कि हम अपनी मनस्थिति में हेर फेर कर अपनी मनस्थिति को बदल डालें। मनस्थिति को बदल डालें और हम लौकिक आकर्षणों की अपेक्षा ये देखें इन्हीं में भटकते रहने की अपेक्षा भगवान का पल्ला पकड़ लेना ज़्यादा लाभदायक, भगवान का सहयोगी बन जाना ज़्यादा लाभदायक, भगवान को अपने जीवन में रमा लेना ज़्यादा लाभदायक है। संसार का इतिहास बताता है कि भगवान का पल्ला पकड़ने वाले और भगवान का अपना सहयोगी बनाने वाले कभी घाटे में नहीं रहेंगे, ये विश्वास करें तो एक बहुत बड़ी बात है, जानना चाहिए। हमने एक बहुत बड़ा प्रकाश पा लिया, अगर हम ये भक्त कर सकें तब मनस्थिति बदलनी है और संसारिकता का पल्ला पकड़े रहने की अपेक्षा भगवान की शरण में जाना है, ये हमारा दूसरा कदम होगा ऊँचा अपने के लिए। तीसरा वाला कदम आत्मोत्थान के लिए हमारा ये होना चाहिए कि हमारी महत्वाकांक्षाएँ, हमारी कामनाएँ, हमारी इच्छाएँ बड़प्पन के केंद्र से हटें और महानता के साथ जुड़ जाए। हमारी महत्वाकांक्षाएँ ये नहीं होनी चाहिए कि हम वासनाओं को पूरा करते रहेंगे जिंदगी भर और हम क्षण के लिए अपने समय बुद्धि को खर्च करते रहेंगे और हम अपनी अहंता को ठाटवाट को रौब को और बड़प्पन को लोगों के ऊपर रौब गालिब करने के लिए हम तरह तरह के ताने बाने बनते रहेंगे। अगर हमारा मन ये बात को मान जाए और हमारा अंतःकरण स्वीकार कर ले ये बचकानी बातें हैं, छछोरी बातें हैं, छोटी बातें हैं, छछोरापन बचकानापन और ये छोटा बन अगर हम क्षुद्रता को त्याग कर सकें तो फिर एक बात हमारे सामने खड़ी होगी कि अब हमको महानता ग्रहण करनी है। महापुरुषों ने जिस तरीके से आचरण किए थे, महापुरुषों का चिंतन करने का जो तरीका था वही तरीका हमारा होना चाहिए और हमारी गतिविधियाँ उसी तरह की होनी चाहिए जैसे कि श्रेष्ठ मनुष्यों की रही हैं और रहेंगी। ये विश्वास करने के बाद में हमको अपनी क्रिया पद्धति में दृष्टिकोण में ये मान्यता ले आने के पश्चात इच्छा और आकांक्षा को केंद्र बदल देने के बाद हमको व्यवहारिक जीवन में भी थोड़े से कदम उठाने चाहिए। साधकों के लिए यही मार्ग है। Now, the next performance is coming on stage from Corporate Principles, Chalo Fares Swabha. They are ready to change the world. Are you? They need everyone's help. Chalo Fares Swabha. Please welcome with a big round of applause, Corporate Principles.
King Sri Guru
Gupta and Chandra Gupta. They were the most notable rulers. It was found in 320 AD. Number 8. Who were the first people to live in the Indus River Valley? Who were the first people to live in the Indus River Valley? Aryans. Okay, everyone basically answered. Okay, the correct answer is Aryans. They are referred to the nobles class in India. It is the largest of the four great ancient civilizations and probably the oldest. Number 9. When was the Golden Temple created? This is a hard one. The correct answer is December 1570. It was made in Amritsar, India. It is one of the most oldest worship temples in India. Thank you. Thank you. Lakshmi Bai encouraged the army and continued the battle, but British gained
entry into the fort at night. The British have entered my fort. There's no chance for winter anymore. My fort has been entered. Thus, I will not surrender. Lakshmibai led the army and attacked. The British did not expect this and could not withstand the fierce attack and retreated. Minister, I'm going to be in the fort. Whoever wants to come can come and stay with me. The rest can leave the fort. Rani, please listen to me. You have to leave the city and join Rao Sahib at Galpi. Then, with their help, you defeat the British army. Lakshmibai agreed, and at midnight, they escaped to Galpi. Welcome, brave warrior. I need your support in my struggle. Sure, we will join hands and together we will suppress the British. I'll be happy if I die in the battlefield. We have to chase Rani. We have to, we need freedom and we need to fight in Galpi. Along with the troops, Lakshmibai advanced to attack the enemy. Like a fierce tigress, she attacked the enemy. Unfortunately, Rao Sahib's army was too defeated by the British. We have been utterly defeated. There is no hope. We lost. We have to surrender. Do not lose hope. Do not lose hope. Together we will retrieve our honor. Be courageous. Come on, we can do it. Victory will be ours. Together they went to Gwari. Lakshmibai again led the troops against the British. Determined to win, she fought rigorously. While fighting, Lakshmibai was fatally wounded. Oh, Rani, you are severely wounded. Let's take you to a safe place. No, you must carry on with the fight. Be courageous. The freedom is not far away. Encourage our army. Do not lose hope. The Rani of Jhansi, through her bravery, fighting spirit, and patriotism, gave a new life to the struggle for independence. She fought hard without bothering for her life. Rani Lakshmibai of Jhansi will always be remembered for her patriotism and courage. The Salt March of 1930. The Salt March, also known as the Dandi March, was a non-violent protest against the salt by British government. The Indians were not happy that the government would face crisis on basic foods such as salt. Tax on salt and all the other food items. We have to put more regulations on salt and we have to collect more money from Indians. Bapu, the salt law made it illegal for Indians to collect, produce, or sell salt. Anyone who would do this other than the British would be put in jail. The restriction on the salt production is unfair. It is so difficult for the poor people to buy salt. Next to air and water, salt is a necessity of life. Salt doesn't only make our food taste good, but it also is essential for our health. We must revolt and fight against the British. Yes, we must. We must fight against injustice, but so peacefully. But how can we do that, Bapu? We're going to fight against the salt law by the British government. And this is going to be the battle of right against right. On March 12, 1930, Mahatma Gandhi organized a march from Sabarmati Ashram to the village of Dandi on the sea coast. Thousands of people joined him. At the end of the march, Gandhi took a handful of salt from the shore and took a pledge. With
foundation of the British Empire. All Indians and Gandhi, even after putting them in jail, they are getting more powerful. It seems the time to invite Gandhi and have a talk. We will invite him in London. This was the launch of the civil disobedience movement against the British Empire. Gandhiji proved that if we work together with determination and courage, then even if someone is as small and powerless as a grain of salt, they can make a big difference. The independence of 1947. The British ruled India for almost 200 years. Many freedom fighters dedicated their lives for India's freedom. On the one hand, there were extremists led by Bal, Bad, and Lal. Bal Gangadhar Tilak, Bipin Chandra Pal, and Lala Lajpat Rai. And on the other were moderates like Gopal Krishna Gokhale and Dadabhai Nauroji. Other prominent freedom fighters were Lokmanya Tilak, Sarojini Naidu, the Nightingale of India, and Netaji Subhash Chandra Bose. Our nation is like a tree in which the trunk is Swarajya and the branches are Swadeshi and Boycott. Swarajya is my birthright and I shall have it. A country's greatness lies in its ideals of love and sacrifice that inspire the mothers of the race. It's a duty to pay for a liberty with our own blood. Give me your blood and I'll give you freedom. Get in! On April 13, 1990, General Dyer ordered his troops to open fire at a public gathering at Jallianwala Bagh in Amritsar. Thousands were killed in the massacre. On March 13, 1940, Sardar Udham Singh assassinated General Dyer in revenge for the Jallianwala Bagh massacre. The Muslims and Hindus continued to live peacefully, but the British followed the divide and rule policy and set up a communal gulf between them. On August 14, 1947, at the stroke of midnight, India was declared an independent nation. The roads were full of people celebrating and the tricolor fluttered proudly. The first Prime Minister, Jawaharlal Nehru, delivered the first speech of India's tryst with destiny. At the stroke of midnight hour, when the world sleeps, India got independence and freedom. A moment comes which comes really in history, when an age ends, when we step from the old into the new, when a soul of a nation, long suppressed, finds utterance. We take the pledge of dedication to the service of India and to her people and to the still larger cause of humanity. We are citizens of a great country, all of us, no matter what religion we belong. We are all equally children of India with equal rights, privileges, and obligations. To the nations and people of this world, we send greetings and send pledges and pledge ourselves to cooperate with them in furthering peace, freedom, and democracy. Jai Hind! Please rise for the national anthem. Thank you.
The children for this class is every other Sunday. And for this particular act, we would like to really thank Shilpa ji, who have written the script in a very short time. A big thank you to Shilpa ji. Wow, that was great. Yes, it was. Our idea was there, but she wrote down all the scripts, all the dialogues. I really thank you, Shilpa ji. That was a very good performance by the kids. Now, our culture group wants. We have prepared a spiritual diary and we have taught the kids in the class for the culture group one. These practices you will see, they are very little, but still they will make them a better person and lead them to a successful and bright future. I would also like to thank Prina and Nupur and Shipaji and Suchita Bey for helping in creating this PowerPoint presentation. So let's welcome the Group 1 Culture Kids and the PowerPoint presentation. This is a spiritual diary and you will see how they spend their day from morning to night and what activities they do during the day. Manish Bhai. Hindi Group 1 kids, please come on the side, please. All these topics that they never remember from the other side.
किस तरह मेरा कर्म तू ही जान।